अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बात करेंगे टोयोटा 1RZ के बारे में। ये अभी हम इंजन स्टार्ट करने लगे हैं। अभी ये इंजन स्टार्ट है और मिसिंग कर इसका चार प्लग काम नहीं कर रहा है। करंट आ रहा है और प्लग काम नहीं कर रहा, प्लग भी नहीं है। तो हम आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या फॉल्ट आया है जिसकी वजह से 4 नंबर प्लग काम नहीं कर रहा। करंट भी आ रहा हो, प्लग भी नए लगा के देख लिए हैं, और इसके बाद आप टैपर चेक करें। टैपर भी अगर ठीक हो तो फिर इसमें कोई और वजह हो सकती है, और वो हम आपको आज की इस वीडियो में चेक करवाएंगे कि इसमें और क्या वजह है। वीडियो को देखते रहें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो भी कर दें। ये इसकी शील्ड भी टूटी हुई है, इससे मिसिंग का कोई तल्लक नहीं है। ये वाइब्रेशन के साथ खड़का करती है, और ये इसका सिलेंसर भी टूटा हुआ है, एग्जॉस्ट इसका। सिलेंसर का टूटना या एग्जॉस्ट का टूटना भी मिसिंग का कोई तल्लक नहीं है। मिसिंग के लिए एक छोटा सा फॉल्ट है जिसकी वजह से 4 नंबर प्लग इसका काम नहीं कर रहा। ये टोयोटा 1RZ इंजन है। ये काफ़ी ज़्यादा गाड़ियों में, टोयोटा की गाड़ियों में इस्तेमाल होता है। ये किसी एक गाड़ी का इंजन नहीं है। ये टोयोटा हाईएस में भी इस्तेमाल होता है इंजन, क्रेसिडा में होता है। ये सिंगल कैबन, डबल कैबन डाले में भी पुराने मॉडल जो हैं उनमें भी इस्तेमाल होता है इंजन। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए हमें सब्सक्राइब और फॉलो कर दें, और वीडियो हमारी आती रहेगी इंशाल्लाह। नंबर पिस्टन पे ऑयल आया हुआ है और बाकी 3 ड्रेन है, बिल्कुल खुशक है। सिर्फ 4 नंबर पर ऑयल आया हुआ है, और वो हम आपको चेक करवाएंगे कि ऑयल किस वजह से आया। जिस वजह से ऑयल आया उसकी वजह से ही मिसिंग आ रही है। इसके टैपर्ड गाइड हर चीज़ ठीक है, और बस ये आपके सामने ये 4 नंबर का वॉल चेक करें। ये हल्का सा टूटा हुआ है, क्रैक हुआ है। बाकी 3 पिस्टन के बिल्कुल ठीक हैं, और ये इधर से ये भी ठीक है। ये तीनों पिस्टन के ठीक हैं। ये 4 नंबर का एक वाल ये टूट गया जिसकी वजह से हवा ले रही थी गाड़ी, और 4 नंबर प्लग काम नहीं कर रहा था, और इस वजह से गाड़ी पेट्रोल भी ज़्यादा खा रही है और मिसिंग भी कर रही है। तो इस फॉल्ट के साथ हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।